हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल ब्यूटी एंड हेल्थ इन अ क्लिक में आपका स्वागत है। सुबह उठते ही सबसे पहले हमें क्या काम करना चाहिए? हमें गर्म पानी पीना चाहिए। आज मैं आपको गर्म पानी के यानी हॉट वाटर के अमेजिंग बेनिफिट्स बताने जा रही हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से मॉर्निंग में आपको गर्म पानी पीना है। अगर उससे पहले आपने हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है तो जरूर कर लें और बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। तो आइए मैं आपको बताती हूँ गर्म पानी के बहुत ही अमेजिंग बेनिफिट्स। फ्रेंड्स, ये तो सभी जानते हैं कि गर्म पानी लेने से बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, लेकिन सुबह सुबह मॉर्निंग में गर्म पानी यानी कि हॉट वाटर लेना बहुत ही बेनिफिशियल है। गर्म पानी से क्या होता है? गर्म पानी से हमारी इम्यूनिटी बूस्ट होती है। मॉर्निंग में गर्म पानी लेने से इम्यूनिटी बूस्ट होगी तो किसी भी वायरस से लड़ने की क्षमता बढ़ेगी। सुबह सुबह गर्म पानी पीने से कॉन्स्टिपेशन से भी छुटकारा मिलता है और सुबह सुबह गर्म पानी पीने से वेट भी लॉस होता है। रेगुलर लेने से वेट कंट्रोल रहता है, वेट बढ़ता भी नहीं है। गर्म पानी मॉर्निंग में लेने से हमारी बॉडी से टॉक्सिन्स निकलते हैं तो हमारी बॉडी क्लीन हो जाती है। गर्म पानी पीने से हमारी बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज होता है, जिसकी वजह से स्वेटिंग होती है। स्वेटिंग होने से हमारे पोर्स क्लियर होते हैं, जिसकी वजह से स्किन नेचुरली हमारी नरिश होती है और क्लीन होती है। और फ्रेंड्स, आपको पता है मॉर्निंग में गर्म पानी पीने से स्ट्रेस भी कम होता है। और मॉर्निंग में ही आप गर्म पानी पीजिए और दिन की शुरुआत से ही अपने आप को खुशहाल बनाइए। अगर आप गर्म पानी पिएंगे तो आपकी हेल्थ ठीक रहेगी और हेल्थ ठीक रहेगी तो कोई वायरस भी आपको नहीं चपेट में ले पाएगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टिप्स के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय चैनल।